إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله كذب ابن آدم ولم يكن له ذلك وشتمني ولم يكن له ذلك فأما تكذيبه إياي فقوله لن يعيدني كما بداني وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا وأنا الأحد الصمد لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. سورت الاخلاص. سورت الاخلاص کا جو نام ہے سورت الاخلاص, اس کا نام اخلاص یہ خالص سے ہے, یعنی اس سورہ مبارکہ میں خالص توحید کا بیان ہے, اس لیے اس سورہ کا نام ہی سورۃ الاخلاص ہے. سورۃ الاخلاص کے تفسیر کے باب میں ایک حدیث مبارکہ آپ کے سامنے بیان کی گئی, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھے ابن آدم نے جھٹلایا حالانکہ اس کے لیے یہ مناسب نہیں تھا, مجھے اس نے گالی دی حالانکہ اس کے لیے یہ بھی مناسب نہیں تھا, مجھے جھٹلانا یہ ہے کہ کہتا ہے کہ میں اس کو دوبارہ نہیں پیدا کروں گا حالانکہ میرے لیے دوبارہ پیدا کرنا اس کے پہلی مرتبہ پیدا کرنے سے زیادہ مشکل نہیں, اس کا مجھے گالی دینا یہ ہے کہ کہتا ہے کہ اللہ نے اپنا بیٹا بنایا ہے حالانکہ میں ایک ہوں, بے نیاز ہوں, نہ میری کوئی اولاد ہے اور نہ میں کسی کی اولاد ہوں اور نہ کوئی میرے برابر کا ہے. تو سورۃ الاخلاص کی جو چار آیات ہیں ان کی تفسیر اس حدیث مبارکہ میں آئی ہے, بخاری کی روایت ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک سب سے بڑا گناہ, جیسے کہ لقمان علیہ السلام نے فرمایا ان شرک لظلم عظیم, یقیناً شرک تو ایک بہت بڑا گناہ ہے. اور اللہ تعالیٰ کا فرمان سورۃ النساء میں دو مقامات پر کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نہیں معاف کرے گا شرک کو اور اس کے سوا جو بھی گناہ ہوں گے جس کے لیے وہ چاہے گا وہ اس گناہ کو معاف کر دے گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن پاک میں فرمایا کہ شرک کو اللہ معاف نہیں کرے گا. یعنی جو شخص شرک کرتا ہے, کفر کرتا ہے, شرک کرتا ہے اور اسی حالت پر بغیر توبہ کے اس کی موت ہو جائے یا موت کے آثار شروع ہو جائیں تو پھر اس کا شرک اللہ معاف نہیں کرے گا. ہاں اگر کوئی شخص مشرک نہیں, یعنی شرک نہیں کرتا ہے, دوسرے گناہ ہیں اور توبہ نہیں کر سکا اور اس کی موت ہو گئی, تو اللہ اگر چاہے تو اس کے تمام گناہ معاف کر دے گا, لیکن اللہ نے فرمایا کہ وہ شرک کو معاف نہیں کرے گا. اور شرک جو ہے وہ مختلف لوگوں نے دنیا میں مختلف طریقوں سے کیا ہے, کچھ لوگوں نے کئی معبود ٹھہرا لیے ہیں, کچھ لوگوں نے
अल्लाह के लिए बेटा बनाया माँ बाबा। कुछ लोगों ने अल्लाह को माबूद तो माना लेकिन अल्लाह के साथ शरीक ठहरा लिए कि अल्लाह की तो हम इबादत करते हैं लेकिन इसकी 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 इसलिए इबादत करते हैं ताकि हमें अल्लाह के करीब कर दे। यही तो मुशरिक अरब जो थे करते थे, वो क्या कहते थे, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इला अल्लाहि ज़ुल्फ़ा, नहीं हम इनकी इबादत करते लेकिन ये हमें करीब कर दें अल्लाह के। लोगों ने शरीक ठहरा लिए। तो इस दुनिया में लोगों ने जिस किस्म का शिर्क भी किया है उन तमाम किस्म के शिर्क का रद इस सूरह मुबारक में। ये सूरह मुबारक की सूरत है, सिर्फ 4 आयात हैं, बहुत जामे, बहुत जामे है। इतनी जामे है कि आपके सामने मैं अभी और अहदीस रखता हूँ, उससे आपको वाजे होगा कि ये सूरा का माना और ये सूरा कितनी जामे है। एक और हदीस, हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक सहाबी ने एक दूसरे सहाबी अपने माजा भाई को देखा कि वो रात को सूरह कुल हुवल्लाहु अहद बार बार पढ़ रहे हैं। यानी एक सहाबी ने उसे सहाबी को देखा कि वो रात को सूरतुल इखलास बार बार पढ़ रहे हैं। सुबह हुई तो वो सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया। गोया इन्होंने समझा कि इसमें कोई बड़ा सवाब ना होगा, यानी वो जो सहाबी जिन्होंने सुना दूसरे सहाबी को बार बार सूरतुल इखलास पढ़ते हुए, उन्होंने समझा कि इसमें कोई खास या बड़ा सवाब ना होगा कि एक ही सूरह को बार बार पढ़ा जाए। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ये सूरत कुरान मजीद का एक तिहाई हिस्से के बराबर है। सूरतुल इखलास कुरान पाक का एक तिहाई हिस्से के बराबर है, एक तिहाई हिस्से के बराबर। इसमें कामिल तौहीद का बयान है, खालिस तौहीद का बयान है, हर किस्म के शिर्क का रद है और ये कुरान के एक तिहाई हिस्से के बराबर है। एक और हदीस में हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से फरमाया, क्या तुम में से किसी के लिए ये मुमकिन नहीं कि कुरान का एक तिहाई हिस्सा एक रात में पढ़ा करे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से फरमाया, क्या तुम में से किसी के लिए ये मुमकिन नहीं कि कुरान का एक तिहाई हिस्सा एक रात में पढ़ा करे। एक तिहाई हिस्सा यानी कितना होगा, 10 सिपारे, जो अब हम जिसको 10 सिपारे कहते हैं, एक तिहाई कुरान। सहाबा को यह अमल बड़ा मुश्किल मालूम हुआ और इन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम में से कौन इसकी ताकत है कि एक रात में 10 सिपारे पढ़े, 10 सिपारों के बराबर यानी एक तिहाई कुरान। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फरमाया कि कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद कुरान मजीद का एक तिहाई हिस्सा है। तो जो शख्स सूरतुल इखलास अगर रात में पढ़ता है तो गोया उसने कुरान का एक तिहाई हिस्सा पढ़ा, ये दिन के किसी भी हिस्से में पड़ता है। तो सूरतुल इखलास की फजीलत के लिए यह हदीस कि वो एक तिहाई कुरान के बराबर है, यही का आजीम सूरा है, आजीम खालिस तौहीद का बयान है, बहुत बड़ा अजर है। आपको पता है कि सहाबा इकराम, कुछ सहाबा का ये मामूल था कि जब वो नमाज पढ़ाते, इमामत करते किसी जगह पर मदीना से बाहर, तो जो भी हिस्सा कुरान का पढ़ते हैं उसके साथ सूरतुल इखलास को जरूर मिलाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर पहली रकत में सूरतुल आला पढ़ी तो फिर उसके साथ सूरतुल इखलास पढ़ेंगे, फिर दूसरी रकत में सूरतुल गाशिया पढ़ी तो फिर उसके साथ सूरतुल इखलास पढ़ेंगे। तो जब ये बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई गई कि एक सहाबी ये अमल करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरियाफ्त किया कि वो ऐसा अमल क्यों करते हैं,
तो उन सहाबी ने कहा कि उनको इस सूरह से मोहब्बत है, सूरह इखलास से मोहब्बत है, इसलिए वो ऐसा अमल करते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको खुशखबरी दी, उन्होंने कहा तुम्हारी इस सूरह से ये मोहब्बत तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दी। इतनी आजीम सूरह है। मसनून है इस सूरह को पढ़ना फजर की दो जो सुन्नतें हैं, पहली फर्ज से पहले, उसमें पहली रकत में सुन्नत है सूरतुल काफिरून या अय्युहल काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरून, और दूसरी रकत में कुल हुवल्लाहु अहद सूरतुल इखलास। इसी तरह यही दो सूरतें पढ़ना मगरिब की सुन्नत में भी, मगरिब की जो दो सुन्नतें बाद वाली उसमें भी पढ़ना। इसी तरह ये दो सूरतें हम पढ़ते हैं जब हम तवाफ करने के बाद दो रकत नमाज पढ़ते हैं, उसमें ये दो सूरतें पढ़ी जाती हैं, सुन्नत है। इसी तरह वितर की जो नमाज है उसमें तीन रकात में जो आखिरी दो रकात है उसमें भी ये दो सूरतें पढ़ी जाती हैं, कुल या अय्युहल काफिरून कुल हुवल्लाहु अहद। और जो पहली रकात है वितर की उसमें कौन सी पढ़ते हैं? सुन्नत सूरतुल आला सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला। और इसके अलावा सूरतुल इखलास पढ़ना मसनून है हर फर्ज नमाज के बाद, सूरतुल फलक और सूरतुल नास के बाद के साथ, सूरतुल इखलास सूरतुल फलक सूरतुल नास हर फर्ज नमाज के बाद मसनून है, मगरिब और फजर के बाद तीन तीन दफ़ा, फजर और मगरिब के बाद तीन तीन दफ़ा, और बाकी नमाजों में एक एक दफ़ा। और इसके अलावा मसनून जो हमने पिछली क्लास में देखा मुअव्विदात, क्योंकि ये तीनों सूरह मुबारक हैं सूरतुल इखलास सूरतुल फलक और सूरतुल नास, रात में पढ़ते, रात में सोते हुए पढ़ना और उसको हाथ पे फेर फूक कर पूरे जिस्म पर फिरना और तीन दफा ये अमल करना। तो ये आप देखें ये सूरतुल इखलास जो है ये दिन में कितनी बार पढ़ना है इसको मसनून है, अगर आप जुने तो हर फर्ज नमाज के बाद पांच, लेकिन फजर और मगरिब के बाद तीन तीन दफा, तो सात और नौ, फजर की सुन्नत में दस, मगरिब की सुन्नत में ग्यारह, वितर की नमाज में बारह, रात को सोने से पहले तीन दफा पंद्रह। ठीक है जनाब, पंद्रह दफा डेली कम से कम इस सूरह को पढ़ना मसनून सुन्नत है। कितनी अहम सूरह होगी। तो आइए जनाब अब हम देखते हैं सूरह अल-इखलास का ग्रामेटिकल एनालिसिस। हाँ जी, फेल पुल इसका मादा क्या है? अभी हमने पिछली क्लास में किया सूरतुल फलक और सूरतुल नास। तकूलू
काफ वाव लाम मादा है इसका, कौला यकूलू बनता है अजवफ में तब्दीली के बाद, और यकूलू से, कौला यकूलू से तकूलू हो गया हाजिर का सीगा, और तकूलू पे जब आपने फेल अमर बनाने के कवायद लगाए तो बन गया कुल। कुल तर्जुमा क्या करेंगे कुल का? कह दीजिए, तू कह दे, तू कह या आप कह दीजिए। ठीक है, हम तर्जुमा करेंगे इसका, ग्रामेटिकल तर्जुमा होगा तू कह। और जब हम इसको सूरा में कहीं पढ़ेंगे तो फिर हम इसका तर्जुमा करेंगे, आप कह दीजिए नबी करीम सलम के लिए हम ये तर्जुमा करेंगे। तो ये हो गया फेले अमर वाहिद मुदक्कर, और इसका फाइल इसके अंदर ही। अच्छा, अब आगे चलेंगे मफूल ढूंढना। और आपको पता है जब फेले अमर, जब फेल खुल आता है तो फिर उसका मफूल जो है वो क्या कहलाता है? मफूल मफूला। सही। अच्छा जी, अब आगे जब आप चले तो आपको एक जमीर नजर आई, एक जमीर नजर आई। अच्छा, जमीर जो है वो रफा वाली जमीर है, तो आप इसको मुब्तदा बना सकते हैं। ठीक है, रफा वाली जमीर है ना, तो मुब्तदा बन सकती है। अच्छा, आपने इसको मुब्तदा तो बना दिया, लेकिन एक बात हमेशा नोट करें कि जमीर जब भी आपने देखी है तो जमीर का एक मरजा होता है, सही, यानी जमीर जिसकी तरफ लौटती है। ऐसे ही चाहे रफा में हो, चाहे नसब या जर में हो, मुब्तदा हो, ठीक है जी, या फाइल हो उसी के अंदर मौजूद हो, या मफूल हो जमीर के तौर पे, वो हमेशा लौटता है इस्म की तरफ। तो अब ये बिल्कुल शुरू में आ रहा है, ठीक है जी, बिल्कुल शुरू में आ रहा है। तो ऐसी जमीर को जमीर शान कहा जाता है अरबी में। क्या कहा जाता है? जमीर शान, शान, सही, जमीर शान। ये क्या होती है कि ये शुरू में आ रही है, इसका मर्जा जो है आपको वो नजर नहीं आ रहा, यानी किसकी तरफ लौट रही है। तो अगर आप इस सूरह मुबारका का शान नुजूल के ऊपर गौर करें तो आपको ये बात समझ में आएगी। जो मुशरिकीन अरब थे उन्होंने सवाल किया, उन्होंने सवाल पूछा कि आप ए नबी, ए मोहम्मद, आप अपने रब का नसब बयान कीजिए। क्या उन्होंने पूछा? आप अपने रब का नसब बयान कीजिए। तो उनके इस सवाल के जवाब में ये सूरह मुबारका नाज़िल हुई। तो अब उनका जो सवाल था वो रब के बारे में था, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब के बारे में। तो अब जवाब दिया जा रहा है कि तुम जो सवाल कर रहे हो उनके रब का वो हुआ। तो ऐसी जमीर को जमीर शान कहा जाता है, ठीक है जी। तो ये लौट रही है उनके उस जवाब की तरफ, उनके उस सवाल की तरफ, कि वो जो रब है जिसका तुम सवाल कर रहे हो वो अल्लाह है जो अकेला है, जो अहद है, ठीक है जी। तो मुब्तदा हो गया, आगे चले तो अल्लाहू आपको मिला, और अल्लाहू ये भी मुब्तदा है और अहदुन उसकी खबर है, और मुब्तदा और खबर मिलके बने अल्लाहु अहदुन, अल्लाह अकेला है, अल्लाह अहद है। ये हो गया जुमला इस्मिया, और जुमला इस्मिया मिलके बना क्या? बना खबर, बना किसके लिए? हुआ मुब्तदा के, हुआ के लिए, ठीक है। जो हुआ मुब्तदा है उसके लिए क्या बन गया? ये खबर बन गया, और वो मुब्तदा पीछे, और ये पूरा जुमला इस्मिया मिलके जो खबर बना ये भी मिलके क्या बन गया? जुमला इस्मिया बन गया, मुब्तदा और खबर, ठीक है जी। और ये जुमला इस्मिया क्या बन जाएगा? मफूला, मफूला बन गया, ठीक है जी। आप मफूल ढूंढ रहे थे ना फेल कुल का, फेल अमर कुल का, तो ये हो गया मफूल या मकूला, किसका? कुल का, कुल का, ये जो पूरा मिलके जुमला फेलिया हो गया। वाजे जी।
जी जनाब, किसी साथी का कोई सवाल? सर, हमने जो इससे पहले पढ़ा था वो मुब्तदा और खबर के दरमियान भी एक जमीर हम लाते थे हसर पैदा करने के लिए। जी जी, वो हसर के लिए आती है, करेक्ट। यहाँ पे तो हसर का मफहूम नहीं आएगा या आएगा? यहाँ पे आप जमीरे शान, यहाँ पे आप ग्रामेटिकली जो है वो हसर का मफहूम ग्रामेटिकली नहीं है, सही जी, लेकिन मानवी तौर पर है। जब आप कहते हैं ना, जब तर्जुमा होगा, कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह अकेला है, तो मानवी तौर पे है, कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह अकेला ही है, सही है जी। सही, क्योंकि जब आप अकेला कह दें या फिर तर्जुमा इसका यक्ता भी किया गया है, तो फिर उस वर्ड में ही अहदुन जो है उस वर्ड में ही हसर मौजूद है कि वो अकेला है, अकेला, सही है जी। और अहद का जो वर्ड है वो कुरान नाजिल होने के बाद अब ये सिर्फ अल्लाह के लिए ही बोला जाता है, अकेला, अल-अहद, ठीक है जी। तो कुल हुव अल्लाहु अहद, वो जो जमीर आती है वो हसर के लिए आती है, उसमें खबर जो है ना उसको मारफा कर दिया, सही है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो जमीर हमेशा आए, ठीक है जी। चलिए जी, आगे चलते हैं। यहां यहां तक किसी साथी का कोई सवाल? नहीं सर। सही, अल्लाहु समद, अल्लाहु मुब्तदा, अस्समदु खबर, और ये मुब्तदा खबर मिलके बने जुमला इस्मिया। अब देखिए यहां पे खबर जो है ना मारफा है, ठीक है जी, खबर मारफा आई है, तो जो आपने रूल्स पढ़े ना वो अपनी जगह पे है, सही है, लेकिन एक्सेप्शंस मौजूद है, ठीक है। अब देखिए खबर यहां पे मारफा है, नकरा नहीं है, पहले जुमले में अल्लाह अहद में नकरा थी, अब यहां पे मारफा है, तो इसका तर्जुमा अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह समद है, आप इसका तर्जुमा हसर के माना में भी कर सकते हैं ग्रामेटिकल, क्योंकि खबर मारफा है, और खबर अगर मारफा आ जाए तो हसर आ जाता है, लेकिन जमीर जो दरमियान में आती है मुब्तदा खबर के वो लाई जाती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हमेशा लाई जाए, अल्लाह ही बेनियाज है, ग्रामेटिकल अल्लाह बेनियाज है। अच्छा, ये जुमला इस्मिया देखें, ये जुमला इस्मिया जो है और ये जुमला इस्मिया जो है अल्लाहु अहदुन, ये खबर था मुब्तदा हुआ की, सही है जी, तो इसको हम खबर अव्वल बना देते हैं मुब्तदा हुआ की, और इस पूरे जुमला इसमें को हम खबर सानी बना देंगे, किसकी? मुब्तदा हुआ की। आप कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह अकेला है, अल्लाह बेनियाज है। अस्समद का माना है वो हस्ती जिसके सब मोहताज हों, अस्समद वो हस्ती जिसके सब मोहताज हों और वो किसी का मोहताज हो, वो अस्समद है,
और वो अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। तो अस्समद जो अल्लाह सुबहाना व तआला का इस्म है, अस्माउल हुस्ना में जो अस्समद इस्म है वो खालिस अल्लाह के लिए है। इसीलिए अगर किसी का नाम अब्दुस्समद हो तो उसको समद नहीं बोलना चाहिए, उसको अब्दुस्समद बोलना चाहिए, क्योंकि अस्समद सिर्फ अल्लाह है, बेनियाज अल्लाहुस्समद। ठीक है जी, यहां तक क्लियर है सब साथियों को? जी सर। और जो ये बात अभी आपने बताई है अस्माउल हुस्ना से रिलेटेड, उसमें तमाम नाम के साथ इसी तरह से है ना कि जो अल के साथ नाम है वो सिर्फ अल्लाह के लिए है, खाली नहीं रखा जा सकता, खाली नहीं पुकार सकता। हाँ, लेकिन उसमें अस्माउल हुस्ना के बाद में एक बहुत अहम बात जो हमारे लिए समझना जरूरी है वो ये है, जैसे मैं आपको बताता हूँ। देखें, जो अल्लाह ताला के जो अस्माउल हुस्ना है, अर रहमान अर्रहीम, ठीक है, अस्समद, इसी तरह अल करीम, ठीक है। तो जब भी किसी बंदे का नाम रखा जाएगा तो अब की इजाफत के साथ अब्दुर्रहमानी, अब्दुर्रहीमी, अब्दुस्समदी और अब्दुल करीमी, ठीक है जी। इसी तरह अब्दुल्लाही, अब्दुल मुईदी, ठीक है जी। अच्छा, अब हमें ये देखना है कि जो अर्रहमान है वो सिर्फ अल्लाह का नाम, अर्रहीम भी सिर्फ अल्लाह का नाम है, अस्समद भी सिर्फ अल्लाह का नाम है, अल करीम भी सिर्फ अल्लाह का नाम है, वो तो अल्लाह के अस्माउल हुस्ना है। अब अगर किसी शख्स का नाम है अब्दुर्रहमान तो अर्रहमान तो किसी को नहीं बोल सकते, अर्रहीम भी किसी को नहीं बोल सकते सिवाय अल्लाह, ठीक है जी। लेकिन क्या उस शख्स को रहमान बोल सकते हैं, रहीम बोल सकते हैं, अल नहीं लगा रहे, समद बोल सकते हैं, करीम बोल सकते हैं, ठीक है जी, ये सवाल है। तो अल्लाह के कुछ नाम ऐसे हैं जो अल्लाह के लिए खालिस हैं, वो अल के बगैर भी किसी बंदे के नाम नहीं हो सकते, जैसे रहमान, अल्लाह का नाम जो रहमान है, अल के साथ कहें या अल के बगैर कहें, किसी बंदे को रहमान भी नहीं बोल सकते। अगर उसका नाम अब्दुर्रहमान है तो अब्दुर्रहमान ही बोलना पड़ेगा, रहमान नहीं बोल सकते, जायज नहीं है। अगर उसका नाम अब्दुर्रहीम है तो क्या उसको रहीम बोल सकते हैं, बोल सकते, ठीक है, क्योंकि रहीम जो है वो एक ऐसी सिफत है अल्लाह की जो उसने अपने बंदों को भी, बंदे भी रहमत करते हैं दूसरे जो मखलूकात हैं उन पे या दूसरे इंसानों पर, तो रहीम उसको बोला जा सकता है, बेहतर है अब्दुर्रहीम बोले। लेकिन अगर किसी ने रहीम कह दिया किसी बंदे को या किसी का नाम सिर्फ रहीम रख दिया गया, सही है जी, तो भी जायज है। वाज़े हो गया सबको? अस्समद जो अल्लाह का नाम है तो समद क्या किसी बंदे को बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते, क्योंकि समद सिर्फ अल्लाह है, बेनियाज सिर्फ अल्लाह है। कोई शख्स ऐसा हो सकता है जिसको किसी की जरूरत ना हो? नहीं हो सकता, समद सिर्फ अल्लाह है। अब्दुल करीम, अगर किसी शख्स का नाम सिर्फ करीम रख दिया जाए तो रखा जा सकता है, जायज है, अल्लाह की जो सिफत है अल्लाह ने अपने बंदों में। वाज़े हो गया जनाब सबको? तो इसमें अस्माउल हुस्ना जो उनके बाब जो है, उसके जो बाब है अस्माउल हुस्ना का, उसको थोड़ा आपको पढ़ना पड़ेगा या कुछ लेक्चर सुनने पड़ेंगे। जी जनाब, इसकी फरहानी पिक्चर आप ले लीजिए स्लाइड नंबर 1 की।
ये जब अल्लाह के नाम जो मिला के जब पढ़े जाते हैं तो अल क्यों नहीं पढ़ा जाता सर? सर ये तो हुरूफ शम्सी और कमरी वाला टॉपिक है ना, हुरूफ शम्सी और हुरूफ कमरी वाला, के जो 14 हुरूफ है उसमें शम्सी हैं, जब पीछे से मिला के पढ़ा जाता है तो फिर अल्लाम नहीं पढ़ा जाता, और जो हुरूफ कमरी हैं उसमें पढ़ा जाता है। जी। जैसे अल वदूद, ठीक है, तो अगर किसी का नाम होगा अब्दुल वदूद, तो अब देखिए लाम पढ़ा जाएगा, सही, क्योंकि वाओ जो है हरफ कमरी और अब्दुलरहमान में रा जो है वो हरफ शमसी है, तो इसलिए अब्दुलरहमान में लाम नहीं पढ़ा जाएगा। वाज़े हाँ जी फरहान, इसकी स्लाइड हो गई? जी सर। हाँ जी, लम जो है उसके बारे में क्या पढ़ा था आपने, याद है कुछ? जी सर, लम जो है सर तीन काम करता है। ठीक है माशाल्लाह। एक तो ये मुदारे को अखफ कर देता है। ठीक है, तो इसको हम क्या देते हैं, हरफे हरफ है, ठीक है, लम करता क्या है, इसको हम क्या देते हैं, हरफे, हाँ और बताइए क्या करता है, मुदारे को अखफ करता है और जोरदार नफी के मायनों में आता है, जोरदार नफी कर देता है। सही है, हरफ नफी। और तीसरा काम क्या करता है, माजी के साथ इसको फिक्स कर नफी व जज़्म व हरफ क़लब, ठीक है जी, इसको कहते हैं हरफ नफी व जज़्म व क़लब, क्योंकि तीन काम करता है। क्या करता है, नफी लेके आएगा मुदारे में जोरदार हरफ नफी, जज़्म यानी अखफ कर देगा मुदारे को, ऐसा ही है ना जी, और कलब का माना होता है पलट देना, पलट देना, ठीक है जी, मखलूबा क्या होता है, पलटा, पलट हुआ, सही है, कल्ब भी इससे है, तो कल्ब जो है उसका मतलब होता है पलट देना, तो ये क्या पलटता है मुदारे के माना को, माजी में पलट देना, माजी में पलट देना। वाज़े हो गया जी, तो इसका नाम आपको, ठीक है जी, तो उसका ग्रामेटिकल नेम भी आपके सामने आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद मादा है वाओ लाम और दाल वाला दाल, ठीक है जी, बाब बहुत से अगर आप लेके आए इसको, बाब बहुत से, तो पहला पहला सीगा बता दीजिए क्या बनेगा, वाला दा यूले से गौर करें, हाँ यूले यूले, सही है, सही, ठीक है, वाला दा यौलिद। अच्छा कौन सा गैर सही फेल है, अरे मिसाल वावी है, मिसाल वावी है, मिसाल वावी में तब्दीली आती है, ये मुदारे मारूफ में आती है, मुदारे मारूफ, तो मारूफ है ये जी, ठीक है, मारूफ है तो क्या तब्दीली आएगी इसमें, ये क्योंकि बाब हदफ से इसे तब्दीली आएगी, इसमें जो वाव है, ठीक है, जो हरूफ है, क्योंकि ये बाब दाद से है तो तीन अबवाब में जो है वो तब्दीली आती है, और से मुदारे मारूफ में आती है, और क्या होती है कि वो ड्रॉप जो हरफ लत है वो महजू वो हदफ हो जाता है, ड्रॉप हो जाता है, तो क्या बनेगा, यलिदु, यलिदु सिगा क्या बना पहला, यलिदु, यलिदु। अब यलिदु पे जब लम आएगा तो वो क्या करेगा, इसको अखफ कर देगा, अखफ कर देगा, तो लम जब आएगा तो वो उसको अखफ कर देगा, तो देखें जी जो लम है ना, अब उसके बारे में जरा फिर एक चीज और समझ लीजिए,
कि लम जब आएगा ना तो तीन तब्दीलियां करेगा, एक तब्दीली आपको दिखाई देगी और दो तब्दीलियां तर्जुमे में होंगी, सही हो गया। जो तब्दीली आपको नजर आएगी वो क्या आएगी, मुदारे अखफ हो गया, उस पर जज़्म आ गया, सही है। और दो तब्दीलियां जो तर्जुमे में होंगी क्या होगी, जोरदार नफी और पलट और माना को माजी मिलेगा, ठीक है जी, मुदारे से माजी में पलट करो, वाज हो गया जी, सही है। अब आ जाए यलित पे, तो आपने यलित जो है वो बनाया है मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब, ठीक है जी, और इसका फाइल जो है वो, इसका फाइल आगे आपको कोई इस्म रफा में नजर नहीं आ रहा तो पक्का इसके अंदर ही है, और क्या होगा वो हुआ हुआ, ठीक है जी, इसी के अंदर छुपा हुआ है, या ग्रामर वाले उसको बोलते हैं छुपे हुए होने को, छुपा हुआ तो हम उर्दू में बोलते हैं ना, बोलते हैं मुस्ततिर है, क्या है इसमें, मुस्ततिर, मुस्ततिर है यानी छुपा हुआ, सही है जी, मुस्ततिर का माना छुपा हुआ, तो वो फाइल हुआ इसमें मुस्ततिर है, ठीक है जी। वलदा यलिदु, वलदा उसने जना, उसने पैदा, उसने जना, यलिदु वो जनता है या वो जनेगा, लम आ जाएगा तो जोरदार नफी लेके आएंगे और माजी में तर्जुमा कर देंगे, उसने जना ही नहीं, उसने जना ही नहीं माजी में, ठीक है जी। या फिर हम इसको जो उर्दू में जो तर्जुमा कर देते हैं वो ये कि उसकी कोई औलाद नहीं, ग्रामेटिकल तर्जुमा भी समझ में आ गया आपको, और मफहूम वाज़े करने के लिए उर्दू में जो तर्जुमा कर दिया जाता है हिंदी में वो क्या कर दिया जाता है, उसकी कोई औलाद नहीं, और ग्रामेटिकल तर्जुमा उसने हरगिज़ नहीं जाना, सही है जी, उसने हरगिज़ नहीं जाना यानी उसकी कोई औलाद नहीं, वाव आतफ। और लम फिर वही आया जो आपने पीछे पढ़ा था सेम, और यूलद, अब जरा यूलद पे आप गौर करें और मुझे बताएं कि आप इस फेल को देखकर आपको क्या बात समझ में आ रही है, क्योंकि अब आपको पहचानना चाहिए कि फेल कौन सा है, मादा तो वही है आपको पता चल गया, लेकिन अब आपने पहचानना है कि ये कौन सा सीगा है और कौन सा फेल है, सही, कैसे पहचानेंगे, देखें जी कुछ बातें हैं जो आपको पहचाननी चाहिए, वो ये है कि अलामत मुजारे पे पेश है, सही जी, अलामत मुजारे पे पेश है, और जो लाम जो आइन कलमा है, सही जी, आइन कलमा फा आइन और लाम, आइन कलमा जो है उसके ऊपर फतह भी है, फतह भी है, जबर भी है, और आपको पता है कि मुदारे मजहूल में यही होता है, सही है जी, जिस मुदारे मजहूल को बनाने का कायदा क्या है, आइए बनाते हैं, आपने सीगा बनाया था यौलिदु, ऐसे ही था जी सर, यौलिदु, अच्छा जी यौलिदु, अब जरा इससे मजहूल बनाए, मजहूल बनाने मुदारे का कायदा क्या है, आखिरी को छेड़ना नहीं है, छेड़ना नहीं, तो हाथ नहीं लगाएंगे, उससे पहले को छोड़ना नहीं है, उसको छोड़ना नहीं है, क्या करना है, मुदारे में जबर लगा देनी है, माजी में क्या करते हैं, जेर लगा, जेर लगा दे, सही है जी, जेर, और मुदारे में जबर लगाते हैं, और मुदारे में तीसरी तब्दीली क्या करते हैं, अलामत मुदारे को पेश कर देते हैं, पेश लगा देते हैं, तो देखें जी यूलदु, और जब इस पे लम आ जाएगा तो यूलद, वलम यूलद, बन गया जी मजहूल का सीगा, अब मजहूल मजहूल को नहीं आती, नहीं नहीं आती ना, आपने अभी खुद बताया कि जो तब्दीली है मिसाल की वो सिर्फ मारूफ मुदारे मारूफ में आती है, अगर बाब हा बा या फासे, सही है जी, क्लियर हो गया, ठीक है, तो अब आपको मजहूल को पहचानना आना चाहिए, मजहूल को कैसे पहचानेंगे, तो माजी में तो बहुत आसान है, माजी में तो बहुत ही आसान है, फा कलमा अगर पेश है ना तो 99% वो मजहूल है, सही है जी, मुदारे में भी आसान है, अगर अलामत मुजारे पे पेश है तो कंफर्म नहीं हुआ अभी मजहूल, क्यों,
क्योंकि आयन कलमे को, आयन कलमे को भी देखना है हमने। नहीं वो तो माजी में भी देख सकते हैं कंफर्म करने के लिए, लेकिन मुदारे में इसलिए कंफर्म नहीं हुआ कि हाँ जी कामरान के अंदर के युफाइलू के अंदर भी जो है वो पेश होता है। तीन अबवा मजीद भी आपने ऐसे पढ़े हैं तीन जिसमें अलामत मुदारे पेश होती है, बाब ए इफ़ाल अफ़अला युफ़इलू, ठीक है जी अफ़अला युफ़इलू, तीसरा दूसरा बाब तफ़ईल फ़अला युफ़ाइलू, तीसरा बाब मुफ़अला फ़अला युफ़ाइलू, तीनों में पेश है। तो पेश से सिर्फ कन्फर्म नहीं करेंगे मजहूल, क्योंकि मारूफ में भी पेश आती है तीन अबवाब में, पढ़ा है आपने ठीक है जी, तीन मजीद थी में। तो कंफर्म कब होगा जब आईन कलमे पे जबर भी दे, ठीक हो गया जी ठीक। चलें आगे चलते हैं, तो इसको हम लिखते हैं मुदारे मजहूल वाहिद मुदक्कर गायब, और इसका हाँ जी इसका फाइल हो सकता है नहीं सर, ये तो खत्म हो रही आयत यहाँ पे इसी के अंदर होगा ये मजहूल है सर। हाँ मजहूल है तो इसका फाइल होगा इसका नहीं सर, ये नाइब फाइल होगा सर, इसका नाइबुल फाइल होगा, ठीक है जी इसका नाइबुल फाइल होगा, और आगे रफा में आपको कोई इसम नहीं मिल रहा तो इसके अंदर मुस्ततिर है छुपा हुआ है हुआ। ठीक हो गया जनाब, वलम यूलद, और अब ग्रामेटिकल तर्जुमा अगर करें तो और हरगिज नहीं वो जना गया, और हरगिज नहीं वो जना गया, और हम इसको जब उर्दू में बात समझाने के लिए तर्जुमा करते हैं तो हम कहते हैं और ना वो किसी की औलाद है। वाज़े क्लियर हो गया सब साथियों को? ठीक है जी। अच्छा जी तो ये अतफ और मातूफ होके मिलके अतफ मातूफ हो गया, दो जुमला फेलिया, सही है जी। अब चलते हैं चौथी आयत की तरफ, वलम यकुन लहू कुफुवन अहदुन, अच्छा जी इसके ग्रामेटिकल एनालिसिस में जाने से पहले जरा सब साथियों को एक पॉइंट की तरफ तवज्जो दिलानी है, जो कुफुवन है ना कुफुवन, इसमें काफ पे भी पेश है फा पे भी पेश है, अक्सर लोग इसकी हरकत सही अदा नहीं करते, वन होना चाहिए वन, तो काफ पे भी पेश है फा पे भी पेश है, बहुत सारे लोग इसको फा पे पेश को वाजे नहीं करते, उससे माना तब्दील हो जाता है, सही है जी? तो इसको सही तरह अदा करना जरूरी है, कुफुवन अहद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद, काफ पे भी पेश फा पे भी पेश, ठीक है जी। अच्छा जी अब आइए ग्रामेटिकल एनालिसिस की तरफ, वाओ अतफ, ठीक है जी लम के बारे में आपने अभी पीछे पढ़ा, हर्फ नफी व कलब व जजम, ठीक है जी यकुन, अच्छा जी अब यकुन जो है वा पढ़ चुके हैं, यकुन का मादा है पूरा यकुन काना यकुन, ठीक है मादा तो जो है ना इसका काफ, है, वाव, काफ वाव और नून, और बाब नून से आता है तो कवाना यकूनु बनता है, और अजवफ की तब्दीली के बाद बन जाता है काना यकून, यकून बिल्कुल सही जी काना यकूनु बन जाता है। अच्छा ये जो यकूनु है इस पे लम अगर आ जाए, यकूनु पे लम आ जाए, सही जी अगर यकूनु पे लम आ जाए तो क्या होगा, यकून जज़्म हो जाएगा, अब क्या होगा दो साके जमा होगा, तो कौन सा कम कर देते हैं जो कमजोर कौन सा होता है हर्फ इल्लत, तो क्या बन जाएगा यकुन यकुन, सही है जी यकुन, लम आया तो बन गया यकुन। अब सीगा कौन सा है, ये उसका गायब का सीगा है सर पहला, सही जी वाहिद, अच्छा पहले मुदारे लिख लेंगे,
मुदारे वाहिद मुजक्कर गायब गायब का सीगा है। और एक चीज और भी आपको ग्रामेटिकली लिखी हुई मिलेगी जो आपको समझ आई है तो हम उसको ऐड कर लेते हैं यहाँ पे। ये मजजूम है यानी अखफ है बसबब लम, ऐसा ही है मजजूम है ना ये। अभी आपने इसको जजम दिया ना यकूनों से, कैसे बना यकून और किस सबब से किस वजह से लम से लम, लम से, तो इसको कहते हैं मजजूम बसबब लम। क्लियर हो गया सबको? अब्दुल बासित नहीं हमारी क्लास में आज जी है, आवाज नहीं आ रही है? मैं हूं मैं सही मजूम सबब लम है। ठीक है, इसी तरह यहां भी लिख सकते हैं इन सब में कि ये सब भी मजूम बसबब लम है। ठीक है जी, यलिद भी और यूलद भी मजूम सबब लम है। ठीक हो गया जी, तो ये भी ग्रामेटिकल एक नुक्ता है मजूम बसबब लम। ये मजूम किसको कहेंगे हम, किस चीज को कहेंगे दोबारा बताओ? मजजूम हम उसको कह रहे हैं, आपसे हमने सवाल किया कि अगर लम मुदारे पे आते हैं तो क्या क्या करता है, तो हमें कामरान ने बताया कि वो तीन काम करता है। क्या क्या काम करता है आप बताइए। नफी, हाँ नफी, जोरदार नफी लाता है। ठीक है, वो तो माना में आएगी। दूसरी अखफ कर देता है जजम, अखफ कर देता है, अखफ जो है उसका दूसरा नाम जजम करता है। ठीक है, हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था अखफ का दूसरा नाम है जजम दे देना। तो मजूम यानी उसको जजम दे दिया है, किसने दिया है बसबब लम। लम वाजे हो गए जनाब आपके, आपने सवाल किया था? जी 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 सही है जी। अच्छा जी, अब यकुन जो है काना यकुनु, जब भी काना यकुनु आएगा तो फिर क्या होगा उसका एक इस्म होगा उसका और एक उसकी खबर होगी। सही है, एक इसम होगा और उसकी खबर होगी। और काना यकुनु को बोलते क्या है, फेल नाकिस बोलते हैं, याद है जी। सही जी, यानी पूरा फेल फेल है ये, लेकिन फेल जो होता है उसका फाइल और मफूल होता है, लेकिन इसका इसम और खबर होता है। और यकुन जो है ना वो सीगा माना पूरा नहीं करता जब तक उसकी खबर ना आ जाए, तो इसलिए इसको फेल नाकिस कहते हैं। इसका एक इसम होता है, इसकी खबर होती है। तो आइए जनाब इसका इसम और खबर ढूंढते हैं, और जब भी काना यकून आएगा तो हमेशा आपको उसका इसम और खबर ढूंढना होगा। अब लहू जो है वो तो मुरक्कब जारियों के मुतालिक हो गया। ठीक है जी, लाम हरफे जारा हो गया और हु जर वाली ज़मीर हो गई, तो मुरक्कब जारी होके ये मुतालिक हो गया। ठीक है, अब आपने काना यकूनु यकुन जो है उसका एक इसम होगा, एक खबर होगी। हाँ जी, काना का जो इसम है वो एराबी तौर पे किस हालत में होता है? आप इसको आसानी से याद ऐसे रख सकते हैं। इन्ना जो है ना, इन्ना उसका इसम नसब में होता है और खबर रफा में होती है, ऐसे ही है जी। सही है, और काना जो है वो बिल्कुल ऑपोजिट, इसम रफा में और खबर नसब में। दो जुमले याद रख लें आप, सही है जी, तीन जुमले। अल्लाहु गफूरुन रफा रफा मुब्तदा खबर, इन्नल्लाहा गफूरुन, इन्ना आया तो मुब्तदा अल्लाह हालत नसब में गफूरुन। सही है, कानल्लाहु गफूरन, सही है, कानल्लाहु गफूरन, काना आया तो खबर नसब में आई। सही है जी, तो ये तीन जुमले याद रख लें बस आप, तो आपको इन्ना और काना जो है हमेशा आप इंशाल्लाह आसानी से पहचान इसका ऐसा मौका। सही है जी, तो ये हमारे पास नोट्स में लिखे हुए हैं। अच्छा, आप लिखे, हमने नोट्स में ऐसे ही जो है वो किया था। सही है, अच्छा जी, तो अब जो है आप अगर कुफुवन की तरफ आए, कुफुवन जो है वो काना या कुनू की क्या होगी जनाब? ये खबर होगी सर, खबर होगी, तो खबर होगी। और अहदुन क्या होगा? इसका इसम है। सही है, इसम होगा, सही है, इसम काना, इसम यकुन। अच्छा, अब मुझे ये बताएं
کہ اسم تو پہلے آتا ہے اور خبر تو بعد میں آتی ہے, تو یہاں پر کیا ہے مقدم ہو گیا اس میں, تقدیم و تاخیر ہے. صحیح ہے جی. تو خبر جو ہے, خبر و یکن جو ہے وہ مقدم ہے اور اسم و یکن جو ہے وہ مؤخر ہے. ٹھیک ہے. تو کانا فعل ناقص اپنے متعلق, اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. صحیح ہے جی. اور یہ عطف ہے لم کے ساتھ مل کے, اس میں نفی آ گئی زوردار اور معنی اس کا ماضی میں چلا جائے گا. اور عطف جو ہے ماضی میں تو نہیں, یکن ہے تو اس کا ترجمہ تو ہم جملہ اس میں والا کرتے ہیں. عطف جو ہے وہ یہ کیا ہو گیا, معطوف ہو گیا. صحیح ہے جی. اور یہ پورا جملہ جو پیچھے تھا یہ اس کا معطوف علیہ ہو گیا. ٹھیک ہے جی. اور یہ معطوف اپنے معطوف علیہ کے ساتھ مل کے کیا بنا, یعنی دونوں آیات, آیت نمبر 3 اور 4 مل کے کیا بنی. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ہوا جو ہے اس کو مبتدا لیا تھا, نہیں ہوا کو ہم نے مبتدا لیا تھا, یہ خبر ہوئی. اور اللہ احد جو پہلی آیت تھی اس کو ہم نے جملہ اسمیہ بنا کے خبر بنایا تھا, ہوا کی خبر نمبر 1. اللہ الصمد میں مبتدا اور خبر ملا کے ہم نے جملہ اسمیہ بنا کے خبر نمبر 2 بنایا تھا ہوا کی. اور یہ پوری دونوں آیات مل کے عطف معطوف ہو کے یہ تیسری خبر ہو جائے گی ہوا کی, جو ضمیر شان شروع میں آئی ہے. ٹھیک ہے جی. تو خوبصورت انداز میں آپ نے چاروں آیات کو جوڑ دیا اور اب یہ ہوا مبتدا ہوا اور آگے اس کی 3 خبروں کے ساتھ مل کر پورا یہ مقول بنا قل کا. صحیح ہے جی. اور یہ جواب ہے جو ان کو دیا گیا ان کے اس سوال کے جواب میں. صحیح ہے جی. اور پوری سورہ جو ہے آپ کی الحمدللہ کنیکٹ ہو گئی خوبصورت انداز میں. اور وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, اور ہرگز نہیں ہے کوئی اس کے لیے برابر. صحیح ہے. یعنی ہرگز اس کا کوئی ہمسر نہیں. یکن کا اسم میں احد یعنی کوئی, ہرگز نہیں ہے اس کا کفوون یعنی اس کا ہمسر. لیس کا مثلہ شیء, اور اس کی جیسی کوئی چیز نہیں, اس کی جیسی کوئی مثال نہیں, اس جیسا تو کوئی نہیں. صحیح ہے جی. تو آپ دیکھیے اس سورہ مبارکہ میں, اس خوبصورت سورہ مبارکہ میں ہر قسم کے شرک کا رد ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ ان کے کئی خدا ہیں تو ان کے لیے ہے قل ہو اللہ احد, اللہ اکیلا ہے, یکتا ہے. صحیح ہے جی. اللہ الصمد, وہ اللہ بے نیاز ہے, یعنی ہم سب کو تو اس کی ضرورت ہے, ہم سب کو اس کی ضرورت ہے, لیکن اس کو ہماری ضرورت نہیں ہے. ہماری عبادات, ہمارے نیک اعمال کی کیا اس کو ضرورت ہے؟ بالکل بھی نہیں. صحیح. جو ہم نیکی کرتے ہیں نا, من عمل صالحا فلنفسه, جو نیکی کرتا ہے وہ اپنے لیے. صحیح ہے جی. لم یلد, نہ اس نے جنا, ولم یولد, اور نہ وہ جنا گیا. معاذ اللہ, جن لوگوں نے شرک کیا اللہ تعالی کا بیٹا بنایا, یہ بہت بڑا شرک ہے. اس کی نفی, اس کا رد اس آیہ مبارکہ میں. ولم یکن لہ کفواً احد, اور اس جیسا اس کا کوئی ہمسر نہیں, اس کا کوئی ہمسر نہیں. جن لوگوں نے اس کے شریک بنایا نا, کہ اللہ کی عبادت تو کرتے ہیں لیکن ساتھ میں شرک بھی کرتے ہیں, تو ان کا بھی اس میں ہر قسم کے شرک کا رد ہے اس سورہ مبارکہ میں. یہ ہے سورۃ الاخلاص, خالص توحید پر مبنی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک تہائی قرآن قرار دیا ہے. جناب, کسی ساتھی کا کوئی سوال؟ سلائیڈ نمبر 2. سر, یہ آپ نے بتایا تھا کف ون احد میں, اگر ہم کہہ دیں گے کف ون احد تو کف ون, صرف
जी उसका तर्जुमा बिल्कुल गलत हो जाएगा, तो बिल्कुल ख्याल रखना चाहिए। सही, कुफ्वन का क्या मानी क्या होगा? कुफ्वन का अगर हम कुफ्वन का लफ्ज यूज करेंगे इस हवाले से, बस इतना ही काफी है हमारे लिए जानना कि उसका माना बहुत ज्यादा गलत हो जाएगा। हाँ जी, तो इसकी स्लाइड हो गई फरहान जी? सर जी, जी जनाब, किसी साथी का कोई ग्रामेटिकल एनालिसिस के हवाले से कोई सवाल है तो पूछ लीजिए। सर इसमें जो तरतीब है कि हुआ है और उसके बाद फिर उसकी तीन खबरें हैं, तो ये इसी सूरत में खासतौर पे है या कुरान में और भी तरह की मिसालें मिल जाती हैं? और भी मिसालें मिलेंगी आपको, आप जब एनालिसिस करेंगे ना तो आपको पता ये चलेगा कि आप सब चीजों को जोड़ देते हैं आपस में, यानी तमाम आयात को नहीं लेकिन बड़ी बड़ी आयात भी होती हैं। सही है जी, उसमें एक आयत में कई जुमले होते हैं तो उसके जो अज्जा हैं उनको कैसे जोड़ा जाता है और एक आयत को दूसरी आयत से कैसे जोड़ा जाता है, इसकी और मिसाल यही तो है जनाब सर्फ और नह, इसको नहवी तरकीब कहा जाता है। हज की खबर आ गई सर मकामी लोगों के लिए। अच्छा, क्या खबर है जनाब? सिर्फ मतलब जो सऊदी अरब के अंदर रहते हैं जितने भी नेशनलिटीज के लोग वो सही परफॉर्म कर सकते हैं, वो परफॉर्म और वो अप्लाई भी कर सकते हैं। जी हाँ, ज्यादा डिटेल यही डिटेल आई है अभी सिर्फ। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह हज होगा और मकामी लोग जा भी सकते हैं। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला कबूल करे। आमीन। ठीक है जनाब, और किसी साथी का कोई सवाल? ठीक है जी, अब इंशाल्लाह जुम्मे को मिलेंगे। हाँ जी पूछिए। वोकैबुलरी बढ़ाने के लिए हमें कुछ क्या करना चाहिए, कैसे हम अपनी वोकैबुलरी बढ़ा सकते हैं? वोकैबुलरी बढ़ाने के लिए ना आपको क्या करना चाहिए, आपको कुरान जो है ना उसका एक दौरा करना चाहिए। क्योंकि देखें, एक तो वोकैबुलरी होगी आप डे टू डे वाली वोकैबुलरी बढ़ा लेंगे लेकिन वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। सही है जी, के बात कैसे करनी है, बातचीत वाली, हमारे वोकैबुलरी बढ़ानी है हमें कुरान की वोकैबुलरी। और उसके लिए आप क्या करें कि आप जो है वो कुरान का तर्जुमा पढ़ें वर्ड टू वर्ड। ठीक है, वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा पढ़ें और वो आपको मिल जाएगा। एक एप्लीकेशन जो है इस्लाम 360 जो हमारे पाकिस्तान में एक डेवलपर है उन्होंने बनाई है, आप अगर उसको डाउनलोड कर लें, एंड्रॉयड और आईफोन दोनों पे है इस्लाम 360, तो उसमें कुरान में वर्ड टू वर्ड तर्जुमा भी है। तो वर्ड टू वर्ड तर्जुमा इंग्लिश में भी है, उर्दू में भी, और अब हिंदी में भी उन्होंने डाल दिया रिसेंटली। ठीक, तो वहां से तर्जुमा पढ़े आप और जो भी सूरा पढ़े ना आप, जैसे आज आपने एक रुबा हिज्ब की तलावत की यानी ढाई पेज की या उससे कम, एक डेढ़ पेज आपने तलावत किया, उसको आप वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन से जरूर देखें। सही जी, एक तो होता है रवा तर्जुमा, रवा तर्जुमे से कभी वोकैबुलरी नहीं पढ़ेगी आपकी, तो वो आपको मफहूम समझ में आएगा लेकिन वोकैबुलरी, तो वोकैबुलरी बढ़ाने के लिए वर्ड टू वर्ड तर्जुमा देखिए और उसके बाद कोशिश करिए कि जैसे आपने अगर आज एक पेज पढ़ा है तो कम से कम उस एक पेज में 4 से 5 लाइनें तो आप उसका ग्रामेटिकल एनालिसिस करने की कोशिश करें। कोशिश बिल्कुल से सही, मुब्तदा खबर फाइल मफूल ढूंढें और फिर वोकैबुलरी में जाके देखें वहां पे वर्ड टू वर्ड तर्जुमे में कि आपने जो बात समझी वो वर्ड टू वर्ड तर्जुमे में कैसे आ रही है, तो उससे इंशाल्लाह आपको ग्रामेटिकल एनालिसिस बहुत हेल्प होगी। जब आप ग्रामेटिकल एनालिसिस शुरू कर देंगे ना फिर आपकी वोकैबुलरी जिस स्पीड से बढ़ेगी ना वो आप सोच भी नहीं सकते, बहुत तेजी से बढ़ती है इंशाल्लाह जब उन्होंने ग्रामेटिकल एनालिसिस शुरू कर दिया। फिर आप जब करेंगे तो आपको अक्सर जगह पे आप रुक भी जाएंगे कि मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ कि ये क्या बनेगा, या तो आप मुझसे पूछिए, आप मुझे फोन करिए कि जनाब हम ये आया मुबारक मुबारक की कर रहे थे तो हम यहाँ पे आए तो हमें समझ नहीं आ रहा, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा आपकी हेल्प कर दूँ कि उस पर ग्रामर का एनालिसिस कैसे आप कर सकते हैं। फिर जो है आप कोशिश करते रहिए और आप देखिए कि जो अल्लाह के लिए कोशिश करता है ना अल्लाह ताला उसको अल्लाह के रास्ते दिखाता है और कैसे आसानी होती है इंसान सोच नहीं सकता।
फिर आप इंशाल्लाह एक डेढ़ साल जब ये ग्रामेटिक एनालिसिस वाली क्लासेस करेंगे और वो प्रैक्टिस आप अपनी जारी रखेंगे, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देख के ग्रामेटिक एनालिसिस करने की कोशिश करें। हो सकता है 100% ना हो, 80% हो, 60 हो, 50-40 भी हो गया तो अभी बहुत है इस वक्त के लिए, ठीक है जी। इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता करके बढ़िए और अगले साल इंशाल्लाह जब रमजान में आप तरावीह पढ़ने खड़े होंगे इमाम के पीछे तो फिर आप इंशाल्लाह फर्क महसूस करेंगे। और उस वक्त जब आप फर्क महसूस करेंगे ना, उसके बाद एक साल जब और मेहनत करेंगे आप, फिर आप अगले साल देखिएगा इंशाल्लाह कि आपको कुरान जब पढ़ा जा रहा है तो कैसे समझा जाता है और जब आप पढ़ते हैं तो भी इंशाल्लाह समझ में आएगा। ठीक, سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.